मैं इस दुनिया में आया और मेरी खूबसूरती ने आते ही 3 डॉक्टरों को मार दिया। मेरे माता पिता डर गए और उन्होंने मुझे एक दूर गांव में ले जाकर बसाया। उन्होंने मेरा चेहरा ढकने के लिए पट्टी, चश्मा और टोपी लगा दी, लेकिन मैं खुश नहीं था। मैंने एक साइकोलॉजिस्ट से शिकायत की, फिर भी उसने मेरा चेहरा देखने पर जोर दिया। जैसा उम्मीद था, उसने अपनी जान दे दी। मुझे अपना यह हैंडसम चेहरा नफरत था। मैं बस एक आम इंसान बनना चाहता था। मैंने जमीन पर रखी ईंट देखी और एक शानदार आइडिया आया। मैं अपने दोस्त के पास गया और उससे कहा कि वो मेरा चेहरा खराब कर दे, लेकिन वो अपनी गर्लफ्रेंड को टेक्स्ट करने में बिजी था। मुझे गुस्सा आ गया और मैंने उसका फोन उसके हाथ से गिरा दिया। मेरी मन की खुन्नस तो निकल गई, लेकिन मेरा चेहरा फिर भी खराब नहीं हुआ, तो मैं घर में बंद हो गया। ये सुनकर मेरे दोस्त ने मेरी मुलाकात एक लड़की से करवाई। जैसे ही हम बैठे, लड़की का एक्स बॉयफ्रेंड लड़ाई करने आ गया। वो मेरा मजाक उड़ाने लगा कि मैं इतना बदसूरत हूँ कि चेहरा दिखा भी सकता। मैंने कुछ समझाना नहीं चाहा, लेकिन उसने आकड़ में आकर मुझे टेबल पर दबा दिया। मैंने बिल्कुल भी पलट कर वार नहीं किया जब तक वेटर ने उसे खींचकर अलग नहीं किया। लड़की ने मुझे कायर कहा और बिना पीछे देखे चली गई। मैं टूट गया और नदी पर गया, ये चेहरा हमेशा के लिए खत्म करने का सोच। तभी एक लड़की आई और मुझे ये गलत काम करने से रोक लिया। मैंने उसे देखा, वो सच में किसी परी जैसी लगी। हम अच्छे दोस्त बन गए। मैंने उसे प्रपोज करने की प्लानिंग की, लेकिन तभी मैंने देखा कि वो हार्ट रेट मॉनिटर पहनी हुई है। उसे दिल की बीमारी थी। मैं उससे अपने दिल की बात कहने की हिम्मत ही नहीं जुटा पाया। वो मेरे चेहरे का एक्सप्रेशन समझ गई और मुझे स्कूल डांस पर ले गई, लेकिन वहां मेरी फिर उसी बदतमीज लड़के से मुलाकात हो गई। उसने मुझे पहचान लिया और जोर से मेरा मास्क फाड़ दिया। लोगों की आंखें बड़ी हो गईं और वो वहीं बेहोश होकर गिर गई। पुलिस आ गई और मुझे फिर से मर्डर सीन पर देखकर मुझे गिरफ्तार कर जेल ले गई, लेकिन मैंने देखा कि लड़की को एम्बुलेंस में ले जाया जा रहा है। जब मैं जेल से बाहर आया, वो लड़की मौत के करीब थी। उसने कहा कि वो मुझे आखिरी बार देखना चाहती है। मैंने भारी मन से अपने चश्मे उतारे, पट्टी हटाई और उसके पास लेट गया। उसने अपनी आंखें खोली। मैंने अपनी मोहब्बत खो दी।